गाइस, कैसे हो आप? एक बढ़िया। आज अपन देखेंगे एक बाइक को। वो बाइक है कैसे बच्चों के लिए बाइक, जो ऐसे रियल बाइक नहीं है, रूम के अंदर है तो नकली नकली होगी, जो बच्चों की होती है। तो आज उसकी बात करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगती है लाइक शेयर सब्सक्राइब। लेट्स गो। तो आज अपन एक नए जने से मिलेंगे। तो ठीक है, ये रही वो बाइक। इसे उठाकर बता देता हूँ, मेरा हो जाएगा। इसका नाम रीत है और मेरा नाम बताने की जरूरत नहीं है। ये देखिए, ठीक भाई मैं गिर जाता। आज साइकिल रिपेयर करना सिखाएंगे। इसमें बैटरी नहीं है, खराब तो नहीं है, ये बैटरी नहीं है साइकिल में। इसकी लाइट जलाकर बता देता हूँ, देख लीजिए। ऑन तो कर। ठीक है, ऑन कर देते। हो गई, चला। हो गई ऑन। उई, क्या कर रहा है? हुई, वो थोड़ा सा वो हो गया, गलत चीज हो गई दोस्तों। ठीक है, कोई बात नहीं, अभी चीज को अच्छी चीज करते। तो ठीक है, देख रहा हूँ क्या? हाँ दिख रहा है, रुक। ये देख लीजिए। तो आज की वीडियो मैं नहीं बनाऊंगा दोस्तों, आज मेरा एक दोस्त वीडियो बनाएगा। साइकिल रिपेयर कैसे करते हैं, इंजन इसका कैसे होएगा। तो बच्चों की बाइक में इंजन नहीं होती है। हाँ, मीट बनाएगा वीडियो, देख लीजिए। अब मीट उधर जा रहा है बनाने के लिए। ये देखो, इसने ये चीज निकाल दी। अब ले वायर से यहाँ निकलता है। ये वायर फॉरवर्ड और बैक और स्टॉप के लिए। ये देखो, यहाँ ऑन ऑफ के लिए, यहाँ ठीक करने के लिए। और ये लाइट, अब मैं इसकी लाइट जला के बताता हूँ। ये देख लीजिए दोस्तों, मैंने लाइट जली। मीट ये इसमें डिक्की लगा दे। यदि देख लीजिए दोस्तों, वीडियो को लाइक तो करना ही पड़ेगा आपको, ऐसे मजा नहीं आएगा। तो आज पहली बार हुआ है ऐसा, मैं वीडियो नहीं बना रहा, कोई बात नहीं। अरे लग जा। अभी और वीडियो आएगी, चिंता की बात ही नहीं है। यहाँ इसकी वायर निकलती है। वही मीट ने पूरी की पूरी बाइक निकाल दी सड़ जी। थोड़ा मैं बहुत ताकतवर हूँ। मैं बहुत ताकत। थोड़ा कम। अभी मीट ही कैमरा पकड़ लेते लेगा। हैं। मीट कैमरा पकड़, मैं आ रहा हुआ। बोल दे। हाँ, बंद नहीं कर। नहीं करूँ? तो दोस्तों अभी बस वीडियो हो ही रही है। अभी मीट सब बता रहा है आपको। मीट इधर कहाँ चल रहा है? मैं नहीं मिल रहा, तू उधर ही बैठ। दोस्तों मैं 2 मिनट में आ रहा हूँ, जब तक मीट रिकॉर्डिंग कर देगा सारी। ठीक है, मैंने कैमरा एक जगह में अटका दिया, उस कैमरे को। मीट रिकॉर्डिंग कर देगा। दोस्तों ये है इसकी रेस। ये यहाँ पर इसकी ब्रेक है। और ये ऑन ऑफ का बटन, ऑन ऑफ का वहाँ सामने भी है। और यहाँ से दोस्तों गाने बजते हैं, दिन टड़क दिन दिन टड़क। ये देख सकते हैं आप। यहाँ से फॉरवर्ड बैक और स्टॉप। दो मिनट दोस्तों, मैं आ गया।
तो ठीक है दोस्तों, अभी आप वीडियो देखते रहिए, मैं बैठा हूँ इस कैमरे में। ये दोस्तों देखो, यहाँ से वायर निकलती है तो लाइटें बंद हो जाती है। ये चिपका रखी है। तो मीत बहुत अच्छी साइकिल रिपेयर कर देता है, साइकिल नहीं, बाइक, वो भी बच्चों की, मतलब कि कोई बाइक, असली बाइक नहीं है। ओए असली बाइक नहीं कर सकता, बच्चों की कर देगा ये। बाइक साइकिल और रिपेयरिंग का किसका काम है? हाय मजाक कर रहा हूँ दोस्तों, ये मजाक कर रहा है। वो दोस्तों, ऐसा नहीं, वीडियो आप बंद कर दीजिए। मीत हाई कर दे। दोस्तों मीत ने हाइड, वो मतलब कि हाई किया है। अब मीत वीडियो बता दे आज क्या होएगा, हाँ बता दे आज क्या कर रहा है तू रिपेयरिंग ये बाइक, कर और पे? क्या, तुम्हारे सामने ही तो कर रहा हूँ। बता ना क्या चीज इसमें बाइक अरे में बस, क्या? और क्या सिस्टम है इसमें। तो मीत ने आपको सब कुछ बता दिया। अगर वीडियो अच्छी लगी पता ही है, लाइक शेयर सब्सक्राइब। बाय और बाय कुछ दोस्तों। कौन सा